इधर क्या है? शिनचैन से हेल्प मांगने जा रहा है तेगी। मे भी शायद किसी और के पीछे हो। ओह माय गॉड, ये तो मिल गया तेगी को नया मेंबर तेगी का। खुश हो गया तेगी, खुश हो गया। हेलो बच्चों, तो आप सबका स्वागत है तेगी की टॉयज की दुनिया में। तो आज तेगी की अवेंजर्स टीम में ना एक और नया मेंबर ऐड होने जा रहा है। पिछली वीडियो आपने बहुत ज़्यादा लाइक की थी जब थॉर ऐड हुआ था, तो आज एक और नया अवेंजर ऐड होने जा रहा है। आपको भी ये वाली वीडियो बहुत ही पसंद आने वाली है और ये वीडियो एंड तक देखें आप। तो जल्दी से जाइए तेगी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जो हमारा एवेंजर नया ऐड होने जा रहा है ना एवेंजर्स की टीम में, वो मैंने तेगी को भी नहीं बताया। तेगी के लिए भी वो सरप्राइज है और हमेशा की तरह मैंने उसे भी छिपा दिया है कहीं पे। तो आज तेगी ढूंढेगा और अपनी एवेंजर टीम से उनको मिलाएगा। ठीक है, तो चलो हम ढूंढते हैं। तेगी चले ढूंढने। ये आपके हैंड में क्या है? ओ लॉइन, ये तो बड़ा बिग लॉइन है। इससे पूछा आपने कि आपका एवेंजर कहाँ है? पूछो कहा, पूछो को मेरा जो नया मेंबर हमारे ऐड होने जा रहा है हमारी तेगी की एवेंजर्स की टीम में, वो कौन है और कहाँ पे है? बताओ जल्दी से। इससे पूछो। शेरू जल्दी बताओ, तेगी की जो एवेंजर्स टीम में नया एवेंजर ऐड होने जा रहा है वो कहाँ पे है और कौन सा है? आपको पता है? नहीं पता? तो चलो आपके जंगल हाउस में भी हम ढूंढते हैं। ठीक है, जाते जाते हम सभी जगह ढूंढेंगे। हाँ यार, वहां पे तो फायर ट्रक खड़ा है। जल्दी अंकल से हेल्प मांगो, फटाफट से पूछो अंकल से। अंकल जी, आपने क्या नया मेंबर देखा क्या? आपने देखा है नया मेंबर तेगी की टीम में जो ऐड होने जा रहा है? देखा है आपने? देखा है? कहाँ पे देखा है? जल्दी बता दो फटाफट से। ओ मम्मा ने छिपाया है, वो वहां पे ढूंढना है तेगी को। तो आप बता दो तेगी की मदद करने के लिए। ठीक है। ये अंकल बोल रहे हैं। चलो अंकल को चला के दिखाओ। अंकल आप कहाँ घूमने जा रहे हो? तेगी की मदद करने जा रहे हो? चलो। ओ तेगी की मदद करने के लिए जा रहे हैं अंकल। कहाँ पे जा रहे हो तेगी? इधर क्या है? शिनचैन से हेल्प मांगने जा रहा है तेगी। तो यहाँ पे तेगी का है प्यारा शिनचैन। शिनचैन कैसे हो आप? ठीक हो? तो आपको पता है जो तेगी की टीम में ऐड होने जा रहा है नया मेंबर, वो कहाँ है और कौन सा है? नहीं पता आपको? जो हमें छुपाया है वो मतलब पता है मुझे। शिनचैन को भी पता है और फायर अंकल को भी पता है। ये कैसे हो गया? मैंने तो सबसे छुपाया वो, मैंने तो किसी को बताया ही नहीं। शिनचैन से पूछ लो, मम्मा ने बताया आपको? हाँ पूछो। बताया जो मम्मा ने छुपाया है वो हम ढूंढ लेंगे। एक सारे मिलके ढूंढोगे? फिर तो मैं पकड़ी जाऊंगी, फिर तो जल्दी पकड़ा जाएगा। चलो चले ऊपर नहीं, सच में उधर चलते हैं। उधर से जाते जाते घूम के चलते हैं। मैंने तो ऐसे ही गलती से बोल दिया। शिनचैन आप ऐसे मदद करोगे तेगी की? आप तो डांस कर रहे हो और नाइट सूट पहना है आपने। अभी तक नहाया क्यों नहीं हो? तेगी देखो कितना अच्छा सुंदर नहा धो के साफ सुथरा हो गया, तैयार भी हो गया, पटका भी बांध लिया उसने। मम्मा गाँव में गए, मुझे परेशान नहीं आ रही। ओ शिनचैन कह रहा है। ओ शिनचैन आपकी मम्मा गांव में गई है? हाँ। अच्छा चलो कोई बात नहीं, आप चलो। अरे ये भी है एक छोटा सा बेबी, इससे भी पूछ लो तेगी। ठीक है। अरे बेबी कैसे हो आप? ठीक हूँ। सबकी आवाज तेगी निकालेगा? अच्छा क्या कह रहा है बेबी? बेबी को पता है? जरा पूछो बेबी से। बेबी आपने जो नया एवेंजर देखा है वो कहाँ है? जो हमें छुपाया है वो मुझे ढूंढना है। वो ढूंढना है, इसको भी ढूंढना है। ओ चार जने हो गए आपके साथ। तो फायर अंकल तो 2 हैं वहां पे, अंदर तो 2 जने बैठे हैं। ये देखो, इनको पता ही नहीं चलता। शिनचैन को भी नहीं पता चलता। चलो शिनचैन को लेके चलते हैं हम। शिनचैन बहुत तेज है, ढूंढ लेगा जल्दी से। तुम्हारे सारे नए टॉयज ढूंढ लेगा वो। चलो। अरे इधर कहाँ जा रहे हो? इधर भी चेक करना है? चलो इधर भी चेक कर लेते हैं हम। या तो ये बैठा है, या तो इया बैठा हुआ है। इया आप कैसे हो? इसमें बैठा है।
एसी में बैठा हुआ है। वो देखो गाइस, बहुत ज्यादा गर्मी थी बच्चों, और यहाँ पे चल रहा है एसी। कौन से टेम्परेचर पे? 25 डिग्री पे। मम्मा चलो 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 फटाफट से। और मैं तेगी ढूंढो ढूंढो फटाफट से, ढूंढो जल्दी से। अभी यहाँ नहीं है। यहाँ नहीं है, अबे यहाँ नहीं है। यहाँ भी नहीं है। सब जगह, हर जगह तेगी के टॉयज ही बिखरे पड़े हैं यहाँ पे हमारे घर यहाँ में। भी नहीं है। यहाँ भी नहीं है। अबे यहाँ भी नहीं है। अरे ये तो है ही नहीं तेरे टॉयज वाला, अभी नहीं है। ये है तेगी के टॉयज वाला एक और पिटारा बच्चों। तो ये देखो, इसमें कौन कौन से टॉयज पड़े हुए हैं। इनसे पूछ लो, किसी डक से पूछ लो, किसी से पूछ लो, शायद किसी को पता हो। अपने घर है। डक अपने घर है। चलो फिर दूसरी और कहीं चले हम, आगे बढ़े तभी। चलो चलो चलो। यहाँ एक केकड़ा है। केकड़ा तो ऊपर पड़ा हुआ है, केकड़ा तो ऊपर गया था पिछली बार तेरे साथ। अच्छा। चल चल ऊपर आजा जल्दी। चल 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 दूसरे रूम में चल अभी। चल इस रूम में देख, इधर इधर। इधर हाँ मैं भी शायद इधर छुपाया हूँ मैंने। हल्क है। हल्क से भी पूछो। हल्क मेरा आपका वो दोस्त है ना, वो कहाँ गया? इन सब का दोस्त ही है सच में गाइस, वो तो एवेंजर्स का फ्रेंड ही है। तो तेगी अपने सॉफ्ट टॉय से भी पूछने जा रहा है अब। हाँ सॉफ्ट टॉय से पूछ लो। मैं जो हाथी गुंड होगी, मैं जो मेरा नया मेंबर है ना, वो कहाँ चला गया? ओहो, इनको भी नहीं पता। चल यार चल, अब आगे बढ़े हम। हल्क पहन के आगे बढ़ते हैं। चलो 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 फटाफट से। अब देखिए ऊपर रह गया हमारा। हाँ हम तो ऊपर जा ही नहीं रहे अभी। चलो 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 चलो। ओ माय गॉड बच्चों, तेगी ने हल्क वाला मास्क पहन लिया है। अब थोड़ी देर के लिए वो हल्क बन गया है। हल्क शायद उसे ढूंढ ले जल्दी से अपने फ्रेंड को। चलो चलो चलो, इधर इधर इधर, इस तरफ चलो। चलो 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 ऊपर। पिछली बार आपने एक एवेंजर हमारा इसमें भी मिल रहा था ना, लॉन्ड्री बैग में, तो उसमें भी चेक कर सकते हो आप। चलो अच्छा नहीं चेक करना, चलो ठीक है कोई बात नहीं, ऊपर चलते हैं। चलो चलो चलो। तो तेगी के साथ हम भी जा रहे हैं ऊपर ढूंढने के लिए। चलो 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 चलो। यहाँ पे तो आके आप स्टॉप ही हो जाते हो। तो ये है तेगी के टॉयज वाला रूम। ये हमने ऐसे जंगल हाउस में देख ले, देख सकता है तो देख ले देख ले। कोई नहीं है। जो तेरा शेर फ्रेंड है ना, वो यहीं पे रहता है। वो तो नीचे घूमने घास खाने गया था, तूने उसको वहीं पे छोड़ दिया। चल कोई बात नहीं, कल आ जाएगा वो अपने आप ऊपर। ठीक है कल आ जाएगा। हाँ चल फटाफट से ढूंढ इधर उधर। कहाँ पे? इधर देख, अलमारी में देख। का दोस्त है शेर का। कहाँ पे? वो देखो। ओ यहाँ पे दोस्त है शेर का। ओ सच में, ये तो कितने सारे फ्रेंड है इसके। ओ माय गॉड, सभी फ्रेंड से पूछे हम। ठीक है। एनिमल्स आपको पता है कि वो तेगी का नया जो आ रहा है वो क्या मेंबर, अवेंजर मेंबर। तेगी तू थक गया है ढूंढ ढूंढ के। ओहो बच्चों, तेगी तो थक गया है, मिल ही नहीं रहा। अब ये नाराज भी होने लगा है। चल अच्छा ठीक है, मैं तेरी मदद कर देती हूँ। ठीक है, पिछली बार तो तेरी ईया ने मदद की थी, इस बार मम्मा ही कर देती है मदद, क्योंकि मम्मा ने छुपाया तो मम्मा ही बता सकती है ना। तेगी सबके पीछे भी देख लो, किसी के पीछे ही देख लो, शायद कहीं पे पड़ा हो। किसी के पीछे देखो, ये इधर पड़ा है? नहीं पड़ा है। किसी और के पीछे देखो, किसी और के पीछे। ओ इधर भी नहीं है। मे भी शायद किसी और के पीछे हो। ओ माय गॉड, ये तो मिल गया तेगी को नया मेंबर तेगी का। खुश हो गया तेगी? खुश हो गया? स्माइल तो करके दिखा फिर। ओ किस कर रहा है उसको। बच्चों इतना प्यार, आप ही एवेंजर से इतना प्यार करते हो तो फटाफट से जाइए तेगी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि तेगी इतनी प्यारी प्यारी वीडियोस आप सबके लिए लेके आने वाला है ना। अवेंजर्स की ही वीडियोस लेके आने वाला है। अगर आप अवेंजर्स को प्यार करते हो तो जाइए तेगी को भी प्यार कीजिए और तेगी के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो आपको बता देते हैं नया मेंबर कौन है तेगी का।
तेगी दिखा दे अब सारे फ्रेंड्स को। हाँ। चलो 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 दिखाएं यार, सभी फ्रेंड्स वेट कर रहे हैं कौन सा अवेंजर हमारा आ गया है नया। ठीक है, तो ये है वोकांडा का हीरो ब्लैक पैंथर। बच्चों ब्लैक पैंथर रेड होने आ गया है तेगी के पास। खोल के देखना है। है खोल के देखना है। चलो चलो बच्चों खोल के भी दिखाती हूँ आपको। मम्मा मैं ढूंढ ढूंढ के थक गया था। आप थक गए थे ओ, तभी मैंने आपको कुछ हिंट दे दिया ना कि किसी चीज के पीछे मैंने छिपाया। तो ये छिपा था जंगल हाउस के पीछे। तो आपको भी मिलाते हैं अपने प्यारे ब्लैक पैंथर से। तो ये है वोकांडा का हीरो ब्लैक पैंथर। टन टन टन। ये देखिए ये आया है अपनी शान से। तो ये आ गया है हमारा ब्लैक पैंथर, बहुत ही ताकतवर एवेंजर है ये, वोकांडा का हीरो है ये। और इसकी ये पीछे से लाइट भी जलती है, ये देखिए ब्लू लाइट के साथ आया है। और पूरी ड्रेस देखिए इसकी कितनी अच्छी है। इसकी हाइट रहने वाली है 6 फीट और ये बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है ब्लैक पैंथर, तेगी का फेवरेट सुपर हीरो। ये देखिए शू, ये उड़ता भी है। तो तेगी तुझे पसंद आया ये? ओ लाइट लाइट बंद करके देखता है। हाँ, तो आप लाइट बंद करके नहीं, यहाँ पे लाइट डाल के देख ले बस, लाइट नहीं बंद करनी। ओ देखो दीवार पे लाइट भी चल रही है। वाओ कितनी अच्छी रोशनी है, छोटा सा राउंड भी बन रहा है। पीछे करो देखिए थोड़ा सा बड़ा बड़ा होता जाएगा ये। वाओ ये तो बहुत स्ट्रॉन्ग आया है। दिखाओ दिखाओ दिखाओ। अच्छा चलो बच्चों कैसा लगा आपको हमारा ये नया अवेंजर्स की टीम में ऐड होने के लिए आ गया है। तेगी के पास ब्लैक पैंथर नहीं था, तो अब तेगी हो गया है बहुत ज्यादा खुश। तेगी खुश हो गया। इसका डब्बा तो इतना ही हो रहा है। ओ इसका बॉक्स भी देखिए कितना अच्छा है, ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी में आया है। तो ये देखिए तेगी उसको चला के भी देख रहा है अच्छे से, ये आराम से चल भी रहा है। तो बच्चों ऐड हो गए हैं 2 नए मेंबर तेगी की अवेंजर्स टीम में। कैसी लगी आपको हमारी ये आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से जाइए वीडियो को लाइक कीजिए और तेगी के चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं आपको नेक्स्ट किसी और वीडियो में, तब तक के लिए टिल देन बाय बाय। बाय बाय करो तेगी। बाय बाय। तो तेगी को अपना ब्लैक पैंथर बहुत ही अच्छा लगा है।